सम्राट अशुकाने निर्माण केल्यानंतर ही ऐतिहासिक वास्तू आपल्या राजा लोकांनी निर्माण केली त्याला अनेक राजे लोकांनी सहकार्य केलं अलीकडे थायलंडच्या लोकांनी त्याच्यावरती सोन्याचा कळस निर्माण केला चढवला आणि हा लढा आता बदंत खेमोदमोजी महाशिवीर म्हटल्याप्रमाणे अनागारिक धम्मपालांनी तो लढा उभा केलेला आहे निर्माण केलेला आहे की बुद्ध ही मुक्त झाली पाहिजे यावरती बदंत सदानंद महाशिवीरांनी फार मोठ्या प्रमाणामध्ये त्याच्यावरती पुस्तक सुद्धा लिहिलेलं आहे आणि म्हणून बुद्धगया कशा पद्धतीने मुक्त झाली पाहिजे याचा एक इतिहास ऐतिहासिक पुरावा बदंत सदानंद महावी महावीरांनी अतिशय चांगल्या पद्धतीनं ते पुस्तक लिहिलेलं आहे बुद्धगया का स्थान आहे गयामे महाबोधी कई जमानों से हिंदू के कब्जे में है वो कब्जा हटाया जाए और बौद्धों का कब्जा वहाँ स्थापित हो ये हमारी मुख्य मांग है ऑल इंडिया भिक्षु संघ के माध्यम से आज धरना आंदोलन ये औरंगाबाद शहर में होने जा रहा है जैसा कि पूरे देश में हिंदुओं की मंदिर में उनका मैनेजमेंट है सिखों के भी यहाँ मंदिर में उनकी मैनेजमेंट है चर्च में जितने वहाँ उनकी मैनेजमेंट है जैनों का जितना है उसमें उनकी मैनेजमेंट है हर धर्म के मस्जिद, बिहार मंदिर उनकी लोगों की मैनेजमेंट है उसी तरह हमारा इतना ही कहना है कि बुद्ध का बिहार है इसी में ही बौद्धों ही मैनेजमेंट होनी चाहिए ये हमारी मुख्य मांग है इसीलिए आंदोलन चलेगा चलते आया है आगे भी चलेगा जब तक हिंदुओं को वहाँ से ब्राह्मणों को नहीं हटाया जाएगा तब तक ये पूरे भारत में जगत में ये आंदोलन चलते रहेगा ये हमारी मुख्य मांग है सर मंत्री कुछ मंत्री बन बैठे हैं बौद्ध समाज के वो भी दुर्लक्ष कर रहे हैं इस आंदोलन की तरफ सत्ता में है सत्ताधारी है कैसा देखते हैं आप उनको क्या अल्टीमेटम देंगे आप बिहार में जो स्थिति है राजकीय स्थिति वो थोड़ी अलग है महाराष्ट्र की तिथि अलग है वो वहाँ के जितने ब्राह्मण पंडे हैं उनके उनके ओर से सत्ता चलती है कौन बिठाना है सत्ता के ऊपर वो उनका सूत्रधार ब्राह्मण लोग है इसीलिए वो लोग उनको कुछ कष्ट देने के लिए या उनको हटाने के लिए तैयार नहीं है क्योंकि सत्ता का सवाल है आने आने वाले वक्त में क्या आपका प्रोग्राम है और इसको कैसा आंदोलन की दिशा कैसी पार्लियामेंट तक जाएंगे नीतीश कुमार तक जाएंगे बिहार के और जो 1949 का एक्ट है वो बदलने के लिए पूरे भारत से जितने भिक्षु हैं कार्यकर्ता है नेता है उनको संगठित करेंगे पब्लिक को संगठित करेंगे मोर्चे लगाएंगे दिल्ली जाएंगे वहाँ धरना आंदोलन करेंगे और सबको आज रही कल धीरे धीरे का क्यों न हो उनके गले उतारेंगे और बुद्ध विहार बुद्ध गया का मुक्त करने के लिए हम प्रयास करें सर आखिरी सवाल यह है कि पूरा देश भर में आंदोलन चल रहा है पूरे देश में जितने भी भंते जी है आज सड़कों पर उतरे हैं जिला कलेक्टर हो डिविजनल कमिश्नर के सामने बैठे हुए हैं आपको देश देख रहा है क्या मार्गदर्शन करेंगे आप ये देश देखना चाहिए इसीलिए तो कर रहे हैं ये देश ने देखना चाहिए कि बौद्धों की भिक्षुओं की भावनाएँ क्या है अंतर भावना क्या है हमारा किस्सा झगड़ा नहीं है हम किसका मांग रहे हैं नहीं है हमारा हमारा अपना मांग रहे हैं। हम किसका छीन नहीं रह रहे हैं हम हिंसा के रास्ते नहीं उतर रहे हैं हम तो बुद्ध के शांति के मैत्री और बंधु भाव के रास्ते से मैत्री भाव से ये काम कर रहे हैं कि हमारा है हमको दो इतनी न्याय मांगनी है ना कोई असंवैधानिक मांगनी हमारी नहीं है एक सवाल है कि हिंदू धर्म कोई बौद्ध धर्म की दीक्षा नहीं ले सकता क्या दीक्षा लेके भी बैठ सकता ना मैं जी ले सकता है लेकिन वो बुद्धिज़्म का प्रिंसिपल फॉलो करना चाहिए बौद्ध हिंदू बौद्ध की दीक्षा लेगा

हम के धर्म का भूमि का नहीं पाएंगे, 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 हम के � आम्हाला युद्ध नको आम्हाला शांतीचा संदेश देणारी आमचे तथाकथान पाहिजे आणि आमची जी पद्धत आहे त्या पद्धतीमध्ये आम्हाला पूजा केली पाहिजे हे आम्ही कलेक्टर ऑफिसमध्ये आम्हाला युद्ध नको आम्हाला बुद्ध हवा शांतीचा संदेश देणारे तथाकथ आव्हान होतं बुद्ध पाच हजार वर्ष जुना परंपरेपासून आमचा चाललेला हा धर्म आहे याला कोणीही हात लावू शकत नाही

播了，播了，播了，播了，播了。 मी सचिन काजळे सर्वात प्रथम जयवीवाडी नम होत आहे हे जे धरणे आंदोलन तीन तीन मार्च रोजी आपण जे क्रिया तयार केलेले आहे ते पेटीएमचे ऍक्ट रद्द करावं याच्यासाठी आपण सगळे बोधी बोधी लोक जमलेले आहेत तर जे बोद्धक आहेत महाबोधांच्या महाबोधी विहार ते आपल्या बौद्धांच्या ताब्यात घ्यावं असं सगळ्यांच्या मागण्या आहेत तो पीटीएमचे ऍक्ट असं रद्द करण्यात यावं याच्यामुळे हे धरणे आंदोलन इथे आपण या ठिकाणी तयार केलेलं आहे तर हे बघा तुम्ही जगाचे भविष्य युद्धामुळे नाही तर बुद्धामुळे मुद्दा हे शांततेचं प्रतीक आहे सगळ्यात जगालाच पाहिजे आणि आपले नरेंद्र मोदी साहेब म्हणतात की बाबा बाहेर देशात गेल्यावर आम्ही बुद्धाच्या याच्यातून आलो तर मला आम्ही सगळे आमची टीम नम्र त्याची विनंती करते की बाबा ते बुद्धांचं या ते बुद्धांच्या ताब्यात घेण्यात यावं अशा आमच्या सगळ्यांच्या मागण्यास करा रद्द करा रद्द करा